नमस्कार साथियों, ये हमारा केस का बैक लोडर है और ये 770 NX, ये BS5 मॉडल है। BS5 मॉडल में एक प्रॉब्लम आई है और ये हमारे ऑपरेटर साहब हैं, ये ऑपरेटर बताएंगे क्या प्रॉब्लम आई है। नमस्कार जी। और मेरा नाम सनोज और नाम बताइए सर अपना। सनोज नाम है जी। अच्छा, बताइए क्या दिक्कत आ रही थी मशीन में। दिक्कत आ रही थी, हाइड्रोलिक कम था, इसमें हाइड्रोलिक छोड़ रही थी। अच्छा, मतलब चलाते समय झटके ले रही होगी। हाँ, अच्छा, और लोडर कोई उठा रहे झटके ले रही थी। और क्या दिक्कत आ रही थी। और फिलहाल में तो यही है। अच्छा, बाकी जो सारी चीज़ें आपको मैंने जो समझाई हैं ये बैको के बारे में, तो आप अगर मतलब उसके बारे में क्या कहना चाहोगे। जैसे अदर भी कंपनियों की मशीनें आती हैं, एक JCB का बैको आता है, मनेटो का आता है, टेरेक्स का आता है, बुल का आता है, बहुत सी कंपनियों का बैको आता है। हाँ, तो इंजीनियर लोग, आपने पहले मशीन चलाई भी होगी, तो आपको वो समझाते इस तरीके से या नहीं समझाए। ना इस तरीके से तो पहले नहीं समझाए। अच्छा, हाँ, आप ही पहला एक इंजीनियर मिले कि समझाए। चलो ये चीज़ बढ़िया है, मुझे भी सुन के अच्छा लगा। और कभी भी भविष्य में ज़रूरत पड़े, नंबर मेरा ले लेना, यूट्यूब पे मेरा वीडियो डलता है, उसके माध्यम से भी आप बात कर सकते हो कभी भी किसी मशीन में। ज़रूरी नहीं कि यही है, BS5 मॉडल JCB का भी आता है, बुल का भी है, केस का भी है, टेरेक्स का भी है, कैट का भी है। अगर पूछोगे तो ज़रूर बताऊंगा। और सारी कंपनियों के लिए ही है। और ये अपना बैको है, विमलेश दिखाना थोड़ा दूर से। ये है बैको लोडर।